हेलो गोल्डन फैमिली, उम्मीद करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। तो गाइज यार, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि हम अपने बाइक के साइलेंसर से निकलने वाली आवाज़ को कैसे चेंज करते हैं। तो गाइज, आपने बाइक की नॉर्मल आवाज़ सुन ली, तो आपको सुनना है इसके मॉडिफिकेशन की आवाज़ को। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं बाइक को, उसके बाद देखते हैं कैसी आवाज़ आती है इससे।